ये मैंने नेचर मेड से फिश ऑयल मंगवाया है अमेज़ॉन से। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से ये भेजते हैं। ग्लोबल मार्ट सेलर है जिससे मैंने मंगवाया है। 400 कैप्सूल का मंगवाया है मैंने ये। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर यहाँ से भी ओपन करते हैं, इसको यहाँ से भी ओपन कर देते हैं। तो 7 फरवरी 2020, पता नहीं है क्या चीज़ है, ऐसा क्यों लिखा है, जब ये ऑर्डर तो मैंने रिसेंटली किया है। तो ये काफ़ी अच्छे से डब्बा पैक किया है। 2 पैकेट का आया है ये इसका बिल है। बिल पे 4070 रुपये लिखा हुआ है। ये है आपका नेचर मेड 1200 mg, यानी कि 1.2 ग्राम के आसपास, इनफैक्ट एक्यूरेटली 1.2 ग्राम। 360 mg ओमेगा-3 है इसमें, और हेल्प्स टू सपोर्ट हेल्दी हार्ट, प्यूरिफाइड टू रिमूव मरकरी। 200 सॉफ्ट जेल इसमें है और 200 सॉफ्ट जेल इसके अंदर है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। तो बड़े सही से पैक करके दिया है, मतलब इसका बंडल ही आता है शायद। और ये इंपोर्टर का नाम भी लिखा है, तो इंपोर्टर का नाम भी आपको बता देता हूँ। ये देखिए 5480 रुपये लिखा हुआ है इस पर। और इसकी इंपोर्ट डेट क्या है, जनवरी 2020। इसको मैंने जून में ऑर्डर किया है और अगस्त 2022 इसकी एक्सपायरी है, यानी कि 2 साल तकरीबन मेरे पास हैं। और इंपोर्टर है इनफाइनाइट ऑनलाइन शॉपिंग प्राइवेट लिमिटेड, ये इसमें लिखा हुआ है, यहाँ देख सकते हैं आप। ग्लोबल मार्ट इंडिया इनफाइनाइट शॉपिंग, तो ग्लोबल मार्ट से मैंने लिया है, अमेज़ॉन पे सेलर का नाम है। तो इसको हटा देते हैं, इसकी डबल पैकिंग को फिर दिखाता हूँ आपको। ये 2 सॉफ्ट जेल्स हैं, मिट्टी वगैरह लग रही है, सच तो कोई दिक्कत नहीं। इसके ऊपर देखें क्या ये सील्ड है, आप देख सकते हैं। इसको ऐसे करके लिफ्ट करके खोला जाता है। तो ये सील्ड है आपका, ये सील्ड है, ऐसे लिफ्ट करके खोल सकते हो, इसको ऐसे खींचा जा सकता है, तो ये लिफ्ट करके खुल जाएगा। तो ये वाला पैकेट तो सील्ड है आपका, अच्छे से टाइटली सील्ड लगा रखा है। दूसरा भी देख लेते हैं क्या ये भी सील्ड है कि नहीं। तो ये भी पूरी तरह से अच्छे से सील्ड है। इसको ऐसे खींच के इसको खोला जाता है। बाकी इस पे कंटेंट क्या क्या लिखे हुए हैं, अब ये आपको एक करके दिखा देता हूँ। तो इसमें नेचर मेड का ये है फिश ऑयल 1200 mg, 200 सॉफ्ट जेल, डाइटरी सप्लीमेंट, और ये USP वेरीफाइड है, फार्मासिस्ट नंबर 1। तो अमेरिका का काफ़ी अच्छा ब्रांड है ये। The statement has not been evaluated by the Food and Drug Administration. This product is not intended to diagnose, treat, cure or prevent any disease. तो जस्ट हेल्थ सप्लीमेंट के रूप में हम लेते हैं इसको। अब इसमें क्या क्या दिया सप्लीमेंट फैक्ट्स मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कैलोरीज, टोटल फैट 3 ग्राम, सैचुरेटेड फैट और कोलेस्ट्रॉल 25 mg। बेसिकली हम इसको ओमेगा-3 के लिए लेते हैं। तो इसमें इसकी सर्विंग साइज जो है वो 2 है, यानी कि 1 आप दिन में और 1 शाम को खाने के साथ आप लेना चाहिए इसको। और इसमें 2 सर्विंग में आपको ओमेगा-3 EPA, आपका इकोसा पेंटानोइक एसिड आपको 360 mg मिल जाएगा, और डोकोसा हेक्सानोइक एसिड DHA जिसको बोलते हैं हम,
वो 240 मिलीग्राम आपको मिल जाएगा। अब बाकी डिटेल्स भी आप पढ़ सकते हैं। बेसिकली जो अदर इंग्रेडिएंट्स हैं, जेलेटिन, ग्लिसरीन, वाटर, टोकोफेरोल्स लिखा है, और क्या क्या लिखा है इसमें। हार्ट के लिए तो हेल्दी सप्लीमेंट होता ही है ये। सप्लाई कम्स फ्रॉम वाइल्ड कॉट ओशन फिश, नॉट फार्म रेज्ड फिश। तो ये ओशन की फ़िश से बनाया जाता है। अगस्त 2022 की एक्सपायरी है इसकी। तो चलिए एक जेल निकाल के भी दिखा देता हूँ आपको मैं। ये ऐसे डायरेक्ट खुल गया, देख सकते हैं आप। इसको मैंने ऐसे लिफ्ट किया और ये खुल गया। इस तरह से इसकी पैकेजिंग आती है। थोड़ा इसको भी आप डिटेल में देख सकते हैं कि कल को कभी ख़रीदो तो आपको ये पता रहना चाहिए इसकी स्मेल कैसी आती है। इसको मैं दिखाता हूँ पहले तो आपको कैसे होता है। साइज अगर आप इसकी देखें तो ये अप्रॉक्सीमेटली आपका 2.5 सेंटीमीटर से थोड़ा सा बड़ा है। ये 2.7 सेंटीमीटर के आसपास आ रहा है। तो ये इतनी इसकी साइज़ है, काफ़ी बड़ी साइज़ है इसकी। इसके पीछे यहाँ पर क्या लिख रहा है ये भी दिखा देते हैं। ये देखिए weathercam.com लिखा हुआ है इसके ढक्कन के नीचे। और अब जब भी कभी इसको लेना होता है तो इस ढक्कन को ऐसे खोल सकते हैं और ऐसे बंद। तो ये थी छोटी सी अनबॉक्सिंग वीडियो ऑफ नेचर मेड फिश ऑयल। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।